हेलो बेबी। अच्छा, सब बढ़िया। अच्छा अच्छा बेबी, और तो बताओ क्या कर रहे थे अभी। अच्छा बेबी, बस यार मैं तो अभी खाना खाऊंगी। अच्छा बेबी, आप बताओ क्या बात करनी थी, आप बोलते जाओ, मैं सुनती जाऊंगी। क्या बात करनी थी कॉल पर। अच्छा, कोई ख़ास बात तो नहीं करनी थी। अच्छा, तो ऐसी फालतू बात करने के लिए कॉल किया है। तो आप ये फालतू बात बेबी मैसेज पर भी तो कर सकते थे। बेबी यार, मैं भी ऊपर आकर बात करने लग गई आपसे, परेशान होकर के पता नहीं क्या बात करना था इन्हें। देखो बेबी, ऐसे नहीं किया करो, अगर बात करनी हो ना तो मैसेज पर ही किया करो, वरना मत करो बात। बेबी मतलब मेरे घर पर सभी लोग होते हैं, क्या बोलूँ उनको मैं कि मैं अपने पति से बात कर रही हूँ या बॉयफ्रेंड से। बेबी देखो, ऐसा मत किया करो प्लीज़, मैं तुम्हें बता दे रही हूँ। बेबी यार, मुझे ये सब पसंद नहीं है, ना कॉल ना कुछ। वॉइस मैसेज पे भी बात करना मुझे पसंद नहीं है, फिर भी मैं बात कर लेती हूँ कभी-कभी। बेबी मन तो कर रहा है कि आपके मुँह पे ना थप्पड़ लगाएँ। बस चुप हो जाओ। चुप हो जाओ यार, मुझे नहीं करनी बात, तुम बोलो, अच्छा मैं सुन रही हूँ। अच्छा, सही है बस। हो गया। ओके, रखती हूँ, बाय। ओके, रखती हूँ, बाय, बस करो यार। कितना पकाते हो तुम यार। चलो सही है, मैं चलती हूँ, ओके बाय। मैं नीचे जा रही हूँ, ओके बाय। भाई मैं नीचे जा रही हूँ बेबी, ओके बाय।